फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं निकिता। आज हम बनाएंगे पनीर चीज़ टुकड़ी। यस, आपकी फेवरेट, मेरी फेवरेट, हर एक बंदे की फेवरेट है रेसिपी ये पनीर चीज़ टुकड़ी या चीज़ टुकड़ी। इसको आप स्टार्टर्स में, स्नैक्स में खा सकते हैं। बट उसके पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। और अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक तो बनता है, प्लीज़ कंजूसी मत कीजिए लाइक करने में। उसके बाद मेरे वीडियोस को शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए देखते हैं इंग्रेडिएंट्स क्या हमें रिक्वायर्ड हैं। मैंने यहाँ पर ले लिया है एक बारीक कटा हुआ प्याज, जिंजर गार्लिक, एकदम हिंट ऑफ जिंजर गार्लिक, चिली, हल्दी, लाल मिर्च, नमक, कोरिएंडर। यहाँ पर है 1 टेबलस्पून मैदा, 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर, ऑयल, 4-5 ब्रेड की स्लाइसेस ले लिए हैं, 2 चीज़ क्यूब्स ले लिए हैं, 1 बॉइल्ड पोटैटो और यहाँ ले लिया है 150 ग्राम्स ऑफ पनीर। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना चीज़ टुकड़ी। ये ब्रेड स्लाइस जो है इसे रोल कर देंगे। पहले फर्स्ट स्टेप इज ब्रेड स्लाइस को रोल करना। देन अगेन आप सारी ब्रेड की बैच के साथ सेम प्रोसीजर फॉलो करेंगे। अब ब्रेड रोल कर दिया, उसके बाद हम इसके जो ये कॉर्नर्स हैं, ये साइड्स हैं, ये इनको भी हम कट कर देंगे। अच्छे से पनीर को ग्रेट कर दें। इस तरीके से पूरा पनीर हम ग्रेट कर देंगे। अब नेक्स्ट इसमें हम ग्रेट कर देंगे पोटैटो। अच्छे से पोटैटो को भी आप ग्रेट कर दें। अब आलू भी ग्रेट कर दिया। इसके बाद ग्रेट करेंगे चीज को भी फाइनली ग्रेट कर दें। हो चुके हैं आलू, चीज और पनीर। इसके बाद हम सब ऐड कर देंगे इंग्रेडिएंट। अब नेक्स्ट इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करने के बाद ऐड कर देंगे धनिया पत्ता, जिंजर गार्लिक, चिली, नेक्स्ट टू दिस ऐड करें नमक स्वाद अनुसार, लाल मिर्च पाउडर वो भी आपके स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर अराउंड 1 टीस्पून। बस इनको ऐड करके ज़रा सा ऑयल भी ऐड कर दें एंड बस इसको अब हम हाथों के मदद से पूरा मिक्स कर देंगे। मिक्सचर बनाएंगे पूरा इसका। अच्छी तरीके से पूरा प्रॉपरली मिक्स कर दें इसको ताकि जो पूरे इंग्रेडिएंट्स हैं वो एक दूसरे से मैच हो जाए। अब हम इसमें डाल देंगे 1 एंड 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर। इसके बाद ऐड कर देंगे अराउंड 1 टेबलस्पून ऑफ मैदा। मैदा ऐड करने के बाद इसमें ऐड कर दें ½ टीस्पून नमक एंड पानी ऐड करके इसको अच्छे से मिला दें ताकि ये जो हमें सील करना है चीज टुकड़ी को, तो इसके मदद से हम सील करेंगे। इस तरीके से हमने पूरा ये पेस्ट बना दिया है कॉर्नफ्लावर और मैदा का। अगर आपको ये थोड़ा सा थिक लग रहा है तो जरा सा और पानी ऐड करके इसको आप थिन कंसिस्टेंसी में, इतनी थिन भी नहीं होनी चाहिए, मीडियम कंसिस्टेंसी में आप। अब पेस्ट बनकर रेडी हो गया। नेक्स्ट प्रोसीजर है ये जो आपने ले लिया ये मटेरियल जो हमने बनाया था स्टफिंग, इसको इस तरीके से हाथों के मदद से ऐसे हम रोल कर देंगे और जो ये ब्रेड काटी थी इसके ऊपर इस रोल को इस तरीके से सेट कर देंगे। सेट करने के बाद सेट करने के बाद इसको इस तरीके से ब्रेड को हम रोल करेंगे
तो अभी यहाँ पर आप जैसे क्लोज इसको सील कैसे करेंगे, ये जो हमने कॉर्नफ्लावर का बैटर बनाया है वो लगाकर इस तरीके से रोल्स बनाते जाएंगे। अभी सेम प्रोसीजर हम अगेन फॉलो करेंगे। अगेन सेम प्रोसीजर हमें फॉलो करना है, इस तरीके से रोल करते जाना है और अब एंड में ये सील करना है। मेरी मॉम की मैं हेल्प ले रही हूँ। अगेन जैसे आपको पता है कि मैं शूट भी कर रही हूँ खुद ही, तो थोड़ा डिफिकल्ट होता है, तो ऐसे रोल कर दें। अब यहाँ पर मैंने ऑयल रख दिया है गरम, हीट हो चुका है। इसमें अब हम ऐड कर देंगे रोल और इसको फ्राई करेंगे इस तरीके से। बस हम इनको निकाल देंगे बाहर, आप देख रहे हैं। बस इस तरीके से अब हम इनको बाहर निकाल देंगे। तो ये देखिए गर्मा गर्म चीज टुकड़ी बनकर रेडी है। देखिए कितनी ही खूबसूरत लग रही है। बट अब तक ये कंप्लीट नहीं हुआ है प्रोसेस, अब हमें कुछ और करना बाकी है। अब देखिए मैं क्या करती हूँ। इसको अब हमें इस तरीके से बीच से कट करना है। तो देखिए चीज टुकड़ी अब सारी बैच के साथ मैं ऐसे ही करने वाली हूँ। इसे पूरा कट कर देंगे। बट आई हैव समथिंग वेरी ब्यूटिफुल टू डू अपॉन इट। इसके ऊपर अब हम ग्रिल कर देंगे चीज ग्रिल करें या पनीर ग्रिल करें, जो आपको मन को भाता है आप वो ग्रिल करें। बट मैं बोलूंगी कि आप चीज ग्रिल कीजिए। बस जरा सा चीज इस तरीके से, देख रहे हैं आप, बन गई है चीज टुकड़ी। कितनी लाजवाब लग रही है, अब जरा देखें। तो आई होप आपको रेसिपी पसंद आती है। रेसिपी पसंद तो ज़रूर आती है क्योंकि व्यूज़ तो काफ़ी आते हैं, बट लाइक्स में कंजूसी हो जाती है। तो इस बार लाइक्स में थोड़ी, क्या कहते हैं उसे, दरियादिली दिखाकर लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं कैसा रहा आपके लिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो तक। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय, टेक केयर।